हेलो एवरीवन, मेरा नाम देवी शिलवंत है और मैं नज़्म निराली से लिखती हूँ। मैंने अपना पेज नेम नज़्म निराली इसलिए रखा क्योंकि नज़्म का मतलब है पोयम, निराली का मतलब है यूनिकनेस। मैं जब भी लिखती हूँ तो इस कोशिश के साथ लिखती हूँ कि मेरी गज़लों में से कुछ यूनिकनेस बाहर आए, सुनने वालों को और पढ़ने वालों को भी कविताएं यूनिक लगे। अगर ऐसा हुआ तो मैं अपनी गज़लों को मुकम्मल समझूंगी। दुनिया की सबसे महान प्रेम गाथा है राधे कृष्ण की, तो सबसे पहला मिसरा उन पर हो जाए। उसके आहट बंजर को जलथल और राधे को हलचल की है। उसके आहट बंजर को जलथल और राधे को हलचल की है। मुरली की धुन सुनकर मूरत की आंखें हरकत की है। इस पहाड़ के उस पार घनी जंगलों के बीच के पुरानी सी एक मंदिर में दिया जलाने जा रही हूँ। बड़े दिनों बाद भगवान ने मेरी पूरी मन्नत की है। शुक्रिया। शेर सुनिएगा। बिन मंजिल की राहों पर चलकर तो देखो, कांटों के पहरे पर पैर रखकर तो देखो। दर्द जुदाई क्या होती है ए जान जाओगे। कभी बिछड़ते हुए शख्स के गले लगकर तो देखो। हर दफा मर मर के जीना पड़ेगा, ना चाहते हुए भी कभी किसी से दूर होके तो देखो। यादों के ज़लज़ले से उभरना इतना आसान तो नहीं। कभी किसी जानशी को भुलाने की कोशिश करके तो देखो। एक नज़्म है जिसका उन्वान है ए जिंदगी। इसे शुरू करने से पहले इसके भूमिका में कुछ कहना चाहूंगी। ये जिंदगी जो है ना, अक्सर हमें उलझा कर रख देती है, कभी कभी कुछ कामों में तो कभी कभी मजबूरियों में। इन सब के चलते हम चाहकर भी किसी अपने से मिल नहीं पाते हैं। ऐसे में आप सबके लिए लेकर आई हूँ एक नज़्म जो कि लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप के ऊपर है। आई थिंक बहुत सारे लोग इससे रिलेट कर पाएंगे। यहाँ पर एक प्रेमिका अपने प्रेमी से मिलने के लिए कुछ इल्तिजा कर रही है अपने मशरूफियत भरी जिंदगी से, और वो क्या कहना चाह रही है सुनिएगा। जरा फुर्सत तो दे ए जिंदगी, मेरी उस जिंदगी से मिलाऊं। जरा फुर्सत तो दे ए जिंदगी, मेरी उस जिंदगी से मिल आऊं। यूं तो उससे मिलके अब जमाने हुए जमाने के डर से, आज मोहल्ले वालों से भी मोहल्लत मिला है। उसके बाहों के बगीचे में फूलों से खिलाओ। कब तक भटकती रहूं ए जिंदगी, जरा मेरी मंजिल से रूबरू हो आओ। कांटों के राहों में हम राही के जुस्तजू में कब तक चलती रहूं। इन मजबूरियों के उस पार मौजूदो मयस्सर मेरी साहिल से गले मिल आऊं। बुझ न पाए कभी आतिशे इश्क, इसे हवा तो दे आऊं। उसकी तन की सतरंग में भीग कर मैं पानी पानी हो जाऊं। बरसे जब वो मुझ पर घटा बनके मैं मिट्टी सी महक जाऊं। क्या थकते नहीं हैं आंखें किसी की राह तकते तकते। बस इतनी सी गुजारिश इन होठों की तुमसे, जरा फुर्सत तो दे ए जिंदगी, उसकी कुल्हड़ से चाय चक्कर तो आऊं। उसे इत्मीना से कुछ यूं निहारूं कि उसके होठों के तबस्सुम को मेरी होठों पे सजा सकूं।
बरसों से सोई नहीं हूँ उसके मुंतज़िरे राह में, ज़रा फुर्सत तो दे ऐ ज़िंदगी, मेरा सर उसके सिरहाने पे तो रख आऊं। अपने आशिकी का ज़िक्र तमाम करती हूँ, ज़रा उसे इजाज़त तो ले आऊं। उसके हिस्से की यादों की हिफाजत कर ली मैंने, उसके हिस्से की यादों की हिफाजत कर ली मैंने, अब मेरी कुछ यादों को उसके हिस्से भी सौंप आऊं। उसके हिस्से की यादों की हिफाजत कर ली मैंने, अब मेरे कुछ यादों को उसके हिस्से भी सौंप आऊं। जिसके प्रीत का चादर ओढ़ लिया है मैंने, जिसके प्रीत का चादर ओढ़ लिया है मैंने, एक डोर तो उसके दिल से भी बांध आऊं। भूल चुकी हूँ उससे मिलके अपनी ही अदाएं, भूल चुकी हूँ उससे मिलके अपनी ही अदाएं, क्यों न उससे और मिलके उसी की अदाओं में ढल जाऊं। खामखा नामे जिक्र से यूं ही ख्यालों में क्यों इतराऊं, खामखा नामे जिक्र से यूं ही ख्यालों में क्यों इतराऊं, जरा फुर्सत तो दे ऐ जिंदगी, उसकी छुअन से मैं मोम सी पिघल जाऊं। जिसके दिल में फना होने की अरमान रखती हूँ, जिसके दिल में फना होने की अरमान रखती हूँ, उसका दीदार तो नहीं कर पाती, कम अज कम उसकी तस्वीर को मेरे तसव्वुर में कैद कर आऊं। और ये हवा भी क्या खुशनुमा है, और ये हवा भी क्या खुशनुमा है, जो हर पल गुजरते उसे झप्पियाँ दे जाती है। जरा फुर्सत तो दे ऐ जिंदगी, उसकी सांसों में हवा बनके मैं मध्यम सी बह जाऊं। और इस नज्म की आखिरी पंक्तियां पढ़ूंगी, सुनिएगा। जो मेरा किनारा है, जो मेरा किनारा है, उसे मैं लहर सी चूम आऊं, जिस्म से उसके गुजर के मैं रूह में उतर जाऊं। देखे कोई गर उसके आंखों में, देखे कोई गर उसके आंखों में, तो अक्स बन के मैं ही मैं नजर आऊं। जरा फुर्सत तो दे ऐ जिंदगी, जरा फुर्सत तो दे ऐ जिंदगी, इन ख्यालों को जरा हकीकत में जियाऊं। जरा फुर्सत तो दे ऐ जिंदगी, मेरी उस जिंदगी से मिलाऊं। शुक्रिया।